तो हे गाइस, वेलकम बैक टू अंकिता जीप्स। तो गाइस आज एक छोटी सी वीडियो बना रहे हैं कि जो इंजन वगैरह का हम लोग काम करते हैं ना, किस तरह से करते हैं। तो आप लोगों को दिखाते हैं कि ऐसे नहीं कि कोई भी इंजन उठा के गाड़ी के अंदर फिट कर दिया, वो काम नहीं है हमारे पास। इंजन को खोल के बाकायदा पूरा चेक करके, सारा काम करके, कलरिंग निकल वगैरह करके ही उसको हम लोग फिट करते हैं गाड़ी में स्प्लेंडेड पोजीशन में। ये देखिए आप। गाइस आप लोगों ने देख लिया कैसे मतलब पूरा इंजन खोलते हैं। एक तो ये खोल रहे हैं, एक इंजन वहाँ रखा हुआ है, वो पूरा खोलो उसको सामान कलरिंग वगैरह के लिए दिया। जैसे साइड में ऊपर जो होती है ना टर्बो वगैरह, निकल कलर होता है, उसके लिए दी हुई है। उसका सारा सामान चेक होगा, जो भी पार्ट खराब है वो रिप्लेस किया जाएगा। तो जितने भी इंजन होते हैं सारे स्प्लेंडेड कंडीशन में यूज करते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं आती इंजन में। और हमारी तरफ से भी हम लायबिलिटी लेते हैं। तो वैसे तो देखो पुराने गाड़ी की कोई वारंटी नहीं होती, फिर भी हम लोग कस्टमर को ये बोलते हैं 3 मंथ्स तक आप यूज कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम हुई आप हमारी वर्कशॉप पे आइए जो हरियाणा डब्बाली में है, हम लोग करके देंगे आपका इंजन का जो भी काम होगा। तो दैट्स ऑल। बस एक छोटा सा मतलब आज संडे था, कुछ सोचा कई दिनों में मैंने कोई वीडियो या फोटो अपलोड नहीं की, अब तो सोचा आप लोगों के साथ शेयर करें ये चीज। चलो फिर कोई और नई चीज लेके आऊंगा जरूर। बाय बाय।